नमस्कार दोस्तों, अभी इस समय मैं हूँ श्री बड़े हनुमान जी मंदिर पे और मंदिर चारों तरफ से एकदम डूब चुका है पानी से भाई, और संगम में भी पूरा पानी भर चुका है। चलिए आपको दिखाते हैं। बोलिए जय श्री राम। हो बजरंग बली स्नान करे गंगा मैया की गोदिया में। बजरंग बली स्नान करे गंगा मैया की गोदिया में। गंगा मैया की गोदिया में, गंगा मैया की गोदिया में, गंगा मैया की गोदिया में, गंगा मैया की गोदिया में। हो बजरंग